আমরা পেয়েছি এবং যা যা আমাদের সাপোর্ট জন্য না থাকলেই নয়, গ্লোবাল ইভেন্টস মিডিয়া বেঙ্গলস গট ট্যালেন্টের এই প্রজেকশনটার সূচনা করেন। আমাদের ছোট প্রডিউসার যিনি অন দ্য ওয়ে আছেন, তিনি তিনি বাংলাদেশে গেছিলেন, তো আমাদের কিছু কন্ট্যাক্ট হয়ে পারে এবং আমাদের প্রতিটি আমরা তখন চিন্তা করছিলাম ওয়েস্ট বেঙ্গলকে নিয়ে শুরু করবো। আমাদের কোন এরকম প্ল্যানিং বা প্রজেকশন ছিল না যেটা আমরা বাংলাদেশকে নিয়ে করতে পারি। যখন আমাদের প্রডিউসার মিস্টার সোনা সিং পুরো প্রজেক্টটি শুনে তিনি প্রথম দিন আমাকে বলে, এরকম একটি প্রজেক্ট বাংলায় নয়, আমার মনে হয় পুরো ইন্ডিয়াতে ফার্স্ট টাইম লঞ্চ হচ্ছে এত বড় জেনার নিয়ে, এবং আমি রেডি করতে যাই এবং ওখানে বাংলাদেশের কালচারাল মিনিস্টার মিস্টার আজাদুল জামান নূর, উনি আমাদের বিভিন্ন নাম বলতে পারি, একমাত্র তিনি একজন সোনা সিং যার অনুপ্রেরণায় এবং যার সাপোর্টে আমরা শুধুমাত্র ওয়েস্ট বেঙ্গল নয়, আমরা ওয়েস্ট বেঙ্গলের সাথে বাংলাদেশকে নিয়ে আমরা অ্যান্ড এন্টারটেনমেন্ট অর্গানাইজেস বাই গ্লোবাল মিডিয়া গ্লোবাল ইভেন্টস মিডিয়া প্রজেক্টের নাম বেঙ্গলস গট ট্যালেন্ট। প্রজেক্টটির নাম বেঙ্গলস গট ট্যালেন্ট। আমরা চাইলে এটা সত্যি একটা ইন্টারন্যাশনাল শো করতে পারি, কিন্তু এটা আপনারাও জানেন আমরাও জানি ইন্টারন্যাশনাল শো করতে গেলে কিছু রেজিস্ট্রেশন এবং কিছু কপিরাইটের প্রবলেমস থাকে, যেটা কিনা আমরা নামেও এটা রেজিস্ট্রেশন এবং কপিরাইট পেয়ে গেছি। বেঙ্গলস গট ট্যালেন্টের আমরা কপিরাইট পেয়ে গেছি, বেঙ্গলস গট ট্যালেন্টের আমরা ট্রেডমার্ক অ্যাপ্লাই করেছিলাম, আমরা ট্রেডমার্ক পেয়ে গেছি। তো এটা ইন্টারন্যাশনাল যে রাইট আছে সেই ইন্টারন্যাশনাল রাইট আমরা আমরা অ্যাপ্লাই করিনি, বিকজ আমরা যেহেতু আগে পেয়ে গেছি ট্রেডমার্কটা, তার জন্য আমাদের কোনো দরকার পড়েনি আমরা ইন্টারন্যাশনাল রাইটে আমরা অ্যাপ্লাই করা। আমার আমি অরুণ কুমার জি, তার পাশে আছেন শম্ভু বর্মাজি, শম্ভু বর্মাজি। আমার রাইট হ্যান্ড সাইডে আছে আরমান আলী, লেভেক সিঙ্গার, তার পাশে আছেন অতুল মণ্ডল, আচ্ছা আমি আমাদের পিআর মিডিয়া অ্যান্ড পাবলিসিটি যিনি দেখছেন, দূসরি বাত ট্যালেন্ট হম লোক জয়েন্ট ভেঞ্চার হো বেঙ্গাল আর বাংলাদেশ কাজ জয়েন্ট ভেঞ্চার প্রজেক্ট হাংলাদেশ বহু সারি প্রজেক্ট চল রহি হ্যাঁ, লেকিন হম লোক কনসেপ্ট নিকালে, হম লোক কাজ অলগ হ্যা,
हम लोग का कंटेंट एकदम क्लियर है। इंडिया स्तर पर जो रियलिटी शो होती है उसमें हमारा बंगाल का डंडा हर शो में बजता है, लेकिन हम लोग बंगाल में जितने टैलेंट है चाहे जिस फील्ड की हो उसको एक मंच पर लाने का, यहाँ टैलेंट की भरमार है, एक मंच पर एक प्लेटफॉर्म देने का प्रयास है। और ये टीम जो हमारी है, हमारे डायरेक्टर प्रमोशन और एडवाइजर सभी की टीम जो है काफ़ी हिम्मत वाली है, काफ़ी हौसला है और काफ़ी आत्मविश्वास से उत्सुक है। मैं कि मंजिल उन्हीं को मिलती है, मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनकी सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता यारो, हौसलों से उड़ान होती है। हमारे सभी भाई काफी लेबोरियस डेडिकेटेड और सभी इस फील्ड को, हमारा अपना भी प्रोडक्शन हाउस है, हमारा अपना भी मीडिया हाउस है, लेकिन टीम के साथ हम फिजिकली मेंटली इकोनॉमिकली साथ में हैं। ग्लोबल इवेंट मीडिया के साथ हूँ, कृष्णा एंटरटेनमेंट सिनेमा एंड एंटरटेनमेंट के साथ हूँ, और जब इनको जब किस तरह का सहयोग की जरूरत होगी आपकी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बना करके आपकी कॉपरेशन के द्वारा इस प्रोग्राम को हम लोग सबसे सफल नहीं है कहते हैं। सफलता उन्हीं को सफलता क्यों ना मिलेगी जिसका सतत प्रयास हो, कुछ कामना कुछ धर्म में कुछ कर्म में विश्वास हो। और हम लोग जिस रास्ते पर चल रहे हैं ये रास्ता सिर्फ चलने का हौसला चाहिए, सफलता मिलनी है। क्योंकि जो सफर इख्तियार करते हैं वही मंजिलों को पार करते हैं, जो सफर इख्तियार करते हैं वही मंजिलों को पार करते हैं। एक बार चलने का हौसला तो कीजिए, ऐसे मुसाफिरों का रास्ते भी इंतजार करते हैं। और आत्मविश्वास के ऊपर हमारा है, उठती लहरों को साहिल की दरकार नहीं होती, हिम्मत के आगे कोई दीवार नहीं होती। एक जलती हुई चिराग ने आंधियों से कहा, हिम्मत है तो मुझे उठा के दिखा, जलने के लिए मुझे कोनों की दरकार नहीं होती। और हम लोग का सोचने का भी एक नजरिया कंसेप्ट है, हर चीज को अलग तरीके से सोचते हैं। क्योंकि हमारा मानना है कि सोच को बदलोगे तो सितारे बदल जाएंगे, नजर को बदलोगे तो नजारे बदल जाएंगे। सफलता पानी है तो कश्तियां मत बदलना, इतना करो कि पत्थर दिल को भी तुमसे प्यार हो जाए। और लास्ट में दो लाइन करना चाहता हूँ, सिर्फ प्रेस मीट करना हमारा मकसद नहीं, सिर्फ प्रेस मीट करना हमारा मकसद नहीं। हाँ, ये बंगाल गॉट टैलेंट प्रोग्राम सक्सेस होना चाहिए। मेरे सीने में ना सही तो तेरे सीने में सही, वो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए। और साथ में शुभकामना एक बार फिर सभी बंगाल गॉट टैलेंट के टीम को, हमारे मीडिया भाइयों को। और मैं संकल्प लेना चाहता हूँ कि संकल्प में वो ईश्वरीय शक्ति है जो असंभव काम को भी संभव बना देती है। हम लोग ये प्रोग्राम को फ्लोर पे लाएंगे, सक्सेस करेंगे, और ये प्रोग्राम की डंडा सभी चैनल्स में सभी इंडिया में सुनाई देगी, गूंजेगी। और दूसरी बात ये है कि हम लोग ने प्रतिभा जो भी है, प्रतिभा करने का इस्तेमाल हम लोग सही बखूबी जान रहे हैं। क्योंकि महत्वपूर्ण यह नहीं है कि आपने कितनी प्रतिभा है, कितनी योग्यता है, आप उसका इस्तेमाल किस तरह से करते हैं ये महत्वपूर्ण होता है। हम लोग का सोचने का नजरिया बिल्कुल पॉजिटिव है। हम लोग जो हैं सभी अपने अपने फील्ड के अनुभवी हैं, सभी अपने अपने फील्ड के दमदार तरीके से डेडिकेटेड हैं, समर्पित हैं और सक्सेस हैं। और लास्ट में चार लाइन में बोलना चाहता हूँ, हम लोगों के खंडित विश्वास को बदल के रख देंगे, हम लोगों के खंडित विश्वास को बदल के रख देंगे, हम लोगों के दिलों के एहसास को बदल के रख देंगे। चढ़ने को तो मैं अकेला तन्हा सफर चढ़ सकता हूँ, लेकिन साथ दिया तो खुदा की कसम दोस्तों मैं रियलिटी शो का इतिहास बदल के रख देंगे। कई चैलेंज हो गए सर्वे थे, আমরা যদি এইটা কন্টিনিউ করি মেইন স্ট্রিম চ্যানেল তো অনেক ক্ষেত্রে অনেক জায়গাতে হতে পারে, কারণ আমাদের সমাজের সর্বস্তরের মানুষগুলো এক লেয়ারে চলে না, অনেক ধরনের মানুষ থাকে, অনেক পরিকাঠামো মানুষ থাকে। তো আমরা এই মুহূর্তে যেটা আমরা লঞ্চ করছি সেটা আমাদের এই মুহূর্তে আমাদের নিউজ পার্টনার
এটা যে আজকে আপনি এখানে পার্টিসিপেট আছেন ইন্ডিয়া গট ট্যালেন্ট, কিরকম কিরকম লাগছে আপনার? খুব ভালো লাগছে, ভীষণ ভালো লাগছে। আমি চাই আর একটু উপরে উঠতে। হ্যালো, কলকাতাতে তো আছি, এখানে সিরিয়াল আর মুভির জন্য আছে। অ্যাকচুয়ালি আমি মডেলিং করি, মডেল इंडिया गॉट टैलेंट में आप लोग क्या ऐसा शो दिखाएंगे कि जिससे लोग आपसे स्टैंड देखा जाएगा वहां पे एक्स्ट्रा, आप लोग खुद आके देखिए क्या है। फॉर एग्जांपल अभी तो कुछ समझ में तो नहीं आएगा ना, बट वो तो एक आप कौन सा ऐसा टैलेंट वहां पर शो करेंगे? आपका टैलेंट कौन सा है? मेरा तो कुछ भी टैलेंट नहीं, बट आई गेस गेस्ट मैं दिखने आऊंगी। अच्छा अच्छा, आपका नाम? ध्यान से हम लोग इस प्रोग्राम को संचालित करेंगे, प्रसारित करेंगे और इसको सफलतापूर्वक हम लोग एक ऊंचाई पर ले जाएंगे, जहां से हमारा पूरा इंडिया में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर और ये बांग्लादेश और बंगाल का ज्वाइंट वेंचर का ये नाम हर जगह हो, हर जगह सफलता प्राप्त करे। और हमारा मानना है कि परिंदों को मिलेगी मंजिल। তো সেক্ষেত্রে আমরা একটা টাইম ধরে নিয়েছি যে হোটেল আগে আমরা আমাদের যে কটা প্রমোশনাল অ্যাক্টিভিটিস যেগুলো হচ্ছে, যা যা প্রি প্রোডাকশন অ্যাক্টিভিটিস যা যা আছে সেগুলো আমরা শুরু করে দেবো, যদি টাইমটা ঠিকঠাক হয় এবং সবকিছু যদি